الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے فرشتے روکتے مجھے جنت میں جانے سے یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے یہ دیکھو ہاتھ میں ہے دامن کس کا غوث اعظم کا خدا کی حمد و ثنا کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ درود پاک پیش کرنے کے بعد دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کا ہمارا موضوع غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عبادت و ریاضت، تقویٰ اور پرہیزگاری اور احساری اور احسان کرنا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو بھی زندگی کا حصہ گزرا ہے اس میں سے چند پہلو آج ہم سنیں گے کہ حضور غوث اعظم گیارہویں والے پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے پیارے اللہ کے بزرگ تھے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت شیخ سید عبد الرزاق قادری رحمت اللہ تعالی کا بیان ہے کہ جب میرے والد نیک بزرگ مشہور ہو گئے کہ یہ اللہ کے پیارے ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اللہ تعالیٰ کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، تو آپ نے صرف ایک دفعہ حج فرمایا. جب آپ مشہور ہو گئے نا تو صرف زندگی میں اس مرتبہ آپ نے اس حصے میں ایک مرتبہ حج فرمایا، اور اس حج کی آمد و رفت میں میں بھی آپ کی سواری کی بانگ پکڑتا تھا، یعنی اس جانور کو لے کر میں آگے چلا کرتا تھا. جب ہم بغداد کے جنوب میں واقع شہر میں پہنچے تو آپ نے فرمایا کہ یہاں سب سے غریب گھر کی تلاش کرو. آپ کس بغداد کے جنوبی حصے میں گئے اور فرمایا کہ کوئی غریب شخص ہو اس کا گھر تلاش کرو. اس لیے ہم نے ایک ویرانہ گھر، ایک ویرانہ دیکھا جس میں اون کا ایک خیمہ تھا، اس میں ایک بوڑھا، ایک بڑھیا اور ایک لڑکی تھی. آپ نے اس بوڑھے سے اجازت لی اور ماں اسباب جو آپ کے ساتھ ساتھی تھے اس ویرانے میں اترنے یعنی ٹھہرنے کے لیے اس شہر کے مشائخ اور امیر لوگ آپ کی خدمت میں آئے. پہلے آپ نے اجازت لی اس بزرگ سے کہ بزرگ بابا جی، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ویرانے میں آپ کا تو گھر ہے،
आप अपनी फैमिली के साथ रहते हैं, हमें इजाज़त दें कि हम यहाँ पर रुकें, कुछ ठहर जाएँ, कुछ यहाँ पर जगह पर रुक जाएँ, ठहर जाएँ, कुछ वक्त हम यहाँ पर गुजारना चाहते हैं, तो आप हमें इजाज़त दे दीजिए। पहले तो आपने इजाज़त मांगी, जब इजाज़त मिल गई, जब आप वहाँ पर रहने लगे, ठहरने लगे, तो लोग शहर के मशाइख जो के शेखुल हदीस, जो पीर व मुरीद जो लोग थे, वो आपकी जब आमद के बारे में उन्होंने सुना और पता लगा कि वो वीराने में एक शख्स, गरीब शख्स के घर के पास ठहरे हैं, तो लोग जमा होने लगे और आए और कहने लगे, दरख्वास्त करने लगे कि आप हमारे गरीब खानों में या किसी और अच्छे मकान में तशरीफ़ ले चले, मगर आपने मंजूर ना फरमाया। शहर के वाली ने आपके लिए बहुत सी गायें, बकरियां, खाने, सोना, चांदी और साजो सामान भेजा, सफ़र के लिए सवारियां भेजी और लोग हर तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हुए। आपने अपने साथियों से फरमाया कि इस तमाम सामान में से मैंने अपना हिस्सा इस घर वालों को बख्श दिया। वो गरीब घर जिसके पास कोई रहता ना था, वीराने में जिसका घर था, वो बाबा और वो बेचारी बुज़ुर्ग औरत और उसकी एक बेटी जो कि वीराने में एक झोपड़ी में जो उनका खैमा बना हुआ था, जो खैमा बनाकर वहाँ पर डेरा डाले हुए थे, हजूर गौसे पाक ने वहाँ जाकर रंग लगा दिया। आप वहाँ पर पहुँचे और लोगों ने जब आपको, शहर के वाली ने भी आपको खिदमत की, बकरियाँ, गायें और सोना और चांदी और क्या क्या सामान दिया, तो वो सामान आपने नहीं लिया बल्कि फरमाया जो मेरा हिस्सा इसमें बनता है मैं अपना हिस्सा इस गरीब शख्स को देता हूँ। और आपने जब ये कहा कि मैं अपना सापना हिस्सा तमाम का तमाम इस गरीब शख्स को देता हूँ, तो आपने अपने साथियों से फरमाया कि इस तमाम सामान में से अपना हिस्सा इस घर वाले को बख्श दिया। ये सुनकर उन्होंने कहा, जो आपके साथी थे, हमने भी अपना अपना हिस्सा बख्श दिया। इस तरह वो तमाम माल इस बूढ़े और बुढ़िया और लड़की को दिया गया। अगर आप चाहते तो किसी अमीर घर के घर पर जा सकते थे और वहाँ पर साजो सामान को इकट्ठा कर सकते थे, उन्हें ज़िंदगी में अपने गुजारे के लिए ला सकते थे, लेकिन कुर्बान जाए हमारे गौसे आज़म ग्यारहवीं वाले पीर पर कि जिन्होंने दुनिया की दौलत को ना देखा, साजो सामान को ना देखा, जिन्होंने आखरत को देखा कि जिस बुज़ुर्ग के पास कोई आता ना था, उनका कोई हाल अहवाल ना पूछता था, जब आपने तमाम की तमाम चीज़ें दी तो वो बड़ा मशहूर हुआ और वो उस शहर का सबसे अमीर तरीन शख्स हुआ। अभी किस तरह हुआ ये भी आपको बताता चलूँ। जब वो फरमाते हैं कि साहबजादे गौसे आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु के शेख सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक कादरी फरमाते हैं कि जब हम वहाँ से रात को आप वहाँ रहे, रुके रहे और सुबह को हम रवाना हो गए, यानी रात रुके थे, साजो सामान जो था, जो भी था, जितना भी था, वो हमने उसको दिया और सुबह जो हुई फिर हम वहाँ से चले गए। आप रहमतुल्लाहि अलैह के साहबजादे फरमाते हैं कि कई साल के बाद उस शहर में मेरा गुजर हुआ, यानी वहाँ से जाना हुआ, चलो शहर जाना ही है, रास्ते में वो शहर आ गया, तो जब वहाँ से गुजरा हुआ ना, क्या देखता हूँ कि वो बूढ़ा वहाँ के जवानों यानी बाशंदों यानी रहने वालों के तमाम सबसे सबसे ज़्यादा मालदारों में सबसे ज़्यादा मालदार शख्स वही है, वो बूढ़ा शख्स जिसको गौसे पाक ने बकरियाँ, गायें, सोना, चांदी, साजो सामान और जो भी था आपने तमाम का तमाम दिया ना, तो वो उस शहर का बहुत बड़ा मालदारों में सबसे ज़्यादा मालदार वो शख्स था, जो कई साल बाद आपके गौसे पाक रज़ियल्लाहु अन्हु उनके बेटे आए तो देखा कि वो मशहूर शरीन अमीर जो शहर का है उसमें वो शख्स है जो बूढ़ा है, जिसको गौसे पाक रज़ियल्लाहु अन्हु ने नवाजा है। अच्छा, जब पता चल गया कि इससे सबसे ज़्यादा ये मालदार है, फिर इससे पूछा, ये चीज़ें साजो सामान की बरकतें कैसे हासिल हुई? इसने मुझसे कहा कि ये सब कुछ उस रात की बरकत है, इन गायें बकरियों ने बच्चे दिए और वो बड़े हो गए और यही वो चीज़ें हैं जिनकी वजह से रब तआला ने मुझे इतना मालदार कर दिया। अब ये देखिए कि कितनी प्यारी बात है कि सिर्फ किसी गरीब का एहसास करने के लिए, किसी गरीब को नवाजने के लिए हम थोड़ा सा माल देते हैं,
हमें कोई तोहफ़ा कोई मिला हो ना तो कोशिश करते हैं कि वह तोहफ़ा किसी को ना दे, अपने पास रख ले अगरचे दूसरा ज़्यादा हकदार हो, लेकिन गौसे पाक का कुर्बान जाए ना कि जो हमारे ग्यारहवीं वाले पीर जिनका हम नाम रखते हैं, गौसे आज़म दस्तगीर ग्यारहवीं वाले पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, नाम पकाते रहते हैं, वो कहते हैं कि हम गौसे पाक के मुरीद हैं, हम चाहने वाले हैं, महफिल सजाने वाले हैं, गौसे पाक का जिक्र करने वाले हैं। जो गौसे पाक का जिक्र करने वाले हैं, जो मोहब्बत करने वाले हैं ना, उन्हें चाहिए कि वो उस तरह सखावत भी करें जिस तरह गौसे आज़म रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने सखावत की। जब किसी गरीब को देखें जो आपकी ताकत के मुताबिक हो, वो उसे दिया करें, ताकि वो शख्स जिस तरह गौसे पाक ने उस शख्स को नवाजा, तो तमाम लोग जो वहाँ पर रहते ना थे, वो बेचारा एक झोपड़ी में खैमा बनाकर जहाँ पर रहता था उस जगह पर उसने सबसे अच्छा मकान बनाया और फिर वो रहने लगा वहाँ पर। तो वो बाशिंदे जो वहाँ के रहने वाले थे, जो मालदार कहलाते थे, सबसे ज़्यादा मालदार वो शख्स लाया जिसे गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नवाजा। मेरे गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मिल गया मुझको गौस का दामन, मिल गया मुझको गौस का दामन, फजले रब्बे करीम से रोशन, मेरी तकदीर का सितारा है, वाह क्या बात गौस आज़म की, गौस रंज आलम मिटाते हैं, उसको सीने से भी लगाते हैं, गौस रंज आलम मिटाते हैं, उसको सीने से भी लगाते हैं, आ गया जो भी गम का मारा है, वो क्या बात गौसे आज़म की। आप इतना नवाजते हैं कि आपको कोई चीज़ मिल जाए तो आप दे देते हैं कि ये गरीब शख्स हमारे पास आ गए, हम इसके पास आ गए तो हम इसे नवाज देंगे। अल्लाह ताला ने किस तरह आपको गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बरकत दी, तो हमें भी चाहिए कि हम गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नक्शे कदम पर चलते हुए नेक काम करें। आप फरमाते हैं कि एक दफ़ा आपके बेटे एक शख्स को किसी मगमूम और अफसदा देखकर पूछा, यानी परेशान था, परेशानी के आलम में था, देखा तो पूछा तुम्हारा क्या हाल है। इसने अर्ज़ किया कि हज़ूर वाला दरियाए दजला के पार जाना चाहता था, दरियाए दजला के पार जाना चाहता था, मगर कश्ती वाले ने बग़ैर किराए के कश्ती में नहीं बिठाया। हज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब आपने देखा कि एक शख्स बड़ा परेशान है, गमज़दा हो रहा है और उसके हालत बड़ी बुरी हो रही है, उसके चेहरे के आसार बताते हैं कि ये बहुत ज़रा परेशान है, तो जब आपने पूछा तो कहा कि ये कश्ती वाला मुझसे पैसे मांगता है, पैसे चाहता है कि किराया देगा तो तुझे लेकर जाऊँगा। फरमाया कि गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये बातें सुनी ना, मेरे पास कुछ भी ना था, यानी कुछ भी नहीं था। फरमाया कि इतने में एक अकीदतमंद यानी चाहने वाला हजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ, 30 दिनार सोने के नजराना पेश किया कि हजूर वाला इसे कबूल फरमा लीजिए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो 30 दिनार इस शख्स को देकर फरमाया, इस शख्स को देकर फरमाया कि ये दिनार 30 दिनार उस मुल्ला यानी कश्ती वाले को देकर दे देना और कह देना का आइंदा अगर कोई गरीब तुम्हें मिले तो दरिया जो है अबूर कराने के लिए, यानी प्यार जो है वो पार कराने के लिए उसे नजराना ना, कोई गरीब तेरे पास आ जाए तो अगर वो पैसे तू उससे मांगे तो पैसे ना मांगना, ये 30 दिनार तुझे देता हूँ, और जब कोई गरीब कोई शख्स तुझे दिखे जिसके पास किराया ना हो तो उसे बगैर किराए के पाल लगा दे। गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु किस कदर गरीबों की मदद किया करते थे, चाहते तो वो नजराने अपने पास रख लेते, चाहते तो वो नजराने संभाल कर रख लेते, अपने काम लगा देते, लेकिन नहीं, पता था कि दुनिया की दौलत ये धोखा है, दुनिया की दौलत आने जाने वाली चीज़ है, दुनिया की दौलत सिर्फ दुनिया में फ़ायदा देगी, आखरत की दौलत जो हम दुनिया में कमाएंगे, दुनिया में कमा कर जाएंगे वो आखरत में हमें देगी। वो एहसास है, वो है गमजदों की मदद करना है, वो परेशानों की परेशानियों को दूर करना है, उनका साथ देना है, गरीबों का एहसास करना है, ये वो चीज़ें हैं जिससे कमाई जाती है, नेकियाँ कमाई जाती हैं जो हमारे आखरत में कामयाबी का सबब बनेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों हजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कितने इबादत गुजार थे। हम तो हफ्ते में एक नमाज पढ़ ली, या मैं 5 नमाजों में से अगर एक नमाज 2 नमाज पढ़ने की सआदत मिल जाए तो हम कहते हैं कि हम भी नमाजी हैं, खुशी का इजहार करते हैं। लेकिन गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुर्बान जाओ, हज़रत सैयदना शेख सादी शेराज़ी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मस्जिद हराम में कुछ लोग काबतुल्ला
शरीफ के करीब इबादत में मसरूफ थे, लोग इबादतें कर रहे हैं। अचानक इन्होंने एक शख्स को देखा जो दीवार काबा से निपट कर ज़ारो पितार रो रहा है। इसके लबों पर यह दुआ जारी है, ए अल्लाह अगर मेरे आमाल तेरी बारगाह में लायक नहीं है, अगर तू उसे पसंद नहीं करता तो बरोज़े कयामत मुझे अंधा उठाना, अंधा उठाना, यानी मेरी आँखों की रोशनी ना हो। तो लोग बड़े हैरान हुए कि किस तरह की दुआ करता है। लोग तो दुआ करते हैं कि अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे, मेरी परेशानियों को दूर कर, मेरे दुखों को दूर कर, मेरे मामलात को ठीक कर। ये अजीब शख्स है कि जिसको हम पहली मरतबा देखते हैं कि काबा की दीवार से लिपट कर, और ये रोता है, रोते रोते इल्तजा करता है कि मौला अगर मेरे अमाल तुझे पसंद नहीं है तो मुझे कयामत के दिन अंधा उठाना। तो लोगों ने उसके पास, यानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला के पास वो शख्स, उनमें से एक शख्स गया जिन्होंने देखा था, तो कहने लगे हज़ूर वाला आप ऐसी क्यों बातें करते हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में लोग तो ये दुआ करते हैं कि हमारे गुनाहों को बख्श दिया जाए, हमारी परेशानियों को दूर कर दिया जाए। हज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया जब दुआ मांगने का इस तरह सबब पूछा कि तुम इस तरह दुआ क्यों मांगते हो, फरमाया कि हम तो क़यामत में आफ़ियत के तलबगार हैं। क़यामत में ये नहीं कहा कि दुनिया में हम आफ़ियत के यानी सुकून के तलबगार हैं, फरमाया कि हम तो क़यामत में आफ़ियत के तलबगार हैं। हम अंधा उठा जाने को दुआ इसलिए पसंद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला मेरे गुनाहों के सबब मुझे जब सज़ा देगा और जब मुझे अल्लाह ताला खड़ा करेगा तो मैं शर्मशार होऊंगा, उससे अंधा है कि इससे अच्छा है कि अल्लाह ताला मुझे अंधा कर दे, अंधा उठा ले। हज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला इस कदर आप अल्लाह ताला की बारगाह में अंधा उठाया जाने को पसंद करते थे कि मुझे लोगों के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े। वो सब लोग इस दुआ से, इल्तजा से जो सुन रहे थे आपकी गुफ्तगू को, ये सुनकर बेहद मुतासिर हुए, लेकिन आप मुखातिब को पहचानते ना थे। यानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला जो काबे से लिपट कर, दीवारों से लिपट कर रो रहे हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ कर रहे हैं कि मौला मेरे अमाल अगर तुझे नापसंद हैं, अगर तुझे पसंद नहीं आते तो मौला कयामत के दिन मुझे अंधा उठाना। जो लोग ये सुन रहे थे जिन्होंने आपके पास आकर सवाल किया और पूछा कि इस तरह आप क्यों दुआ मांगते हैं, तो आपने फरमाया कि कयामत के दिन मैं सुकून का तलबगार हूँ कि अल्लाह ताला मुझे कयामत का दिन सुकून अता फरमाए, दुनियावी सुकून मुझे नहीं चाहिए, और हो सके अल्लाह ताला अगर मुझे माफ़ फरमा दे तो अल्लाह ताला की मेहरबानी ही होगी और अल्लाह ताला की बड़ी अल्लाह ताला की रहमत होगी कि अल्लाह ताला मेरे अमाल को पसंद फरमा ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों उन लोगों ने पूछा कि आप कौन हैं, तो फरमाया कि मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी, जिलान का रहने वाला मैं अब्दुल कादिर हूँ, जिसे हम ग्यारहवीं वाला पीर कहते हैं। वो अपने गुनाहों के सबब, अपने गुनाहों को जो नेक लोग हैं वो इतना रोते हैं तो हमें कितना रोना चाहिए कि हम तो गुनाह करते ही रहते हैं, करते ही रहते हैं, हमें तो एहसास ही नहीं होता कि हम कितने गुनाह कर चुके हैं। अल्लाह ताला हमें अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें अपने गुनाहों पर रोने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह अपनी बारगाह में हमें झुकने की तौफीक अता फरमाए। लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बड़ी बड़ी रातें गुजारते हैं, लेकिन इस तरह की रात, इस तरह की बातें करने के बावजूद अल्लाह ताला की बारगाह में रोना, ये अल्लाह ताला सआदतमंद इंसान को देता है, अल्लाह ताला अपने प्यारों को देता है कि वो इबादत भी करते हैं और रोते भी हैं कि अल्लाह ताला मेरे भाई ये जो अमाल है मैंने किए हैं ये पसंद भी है या नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस मोमिन की आँखों से अल्लाह ताला के खौफ से आंसू निकलता है, अल्लाह ताला के खौफ से आंसू निकलता है अगरचे मक्खी के सर के बराबर हो, फिर वो आंसू उसके चेहरे के ज़ाहिरी हिस्से तक पहुँचे, अल्लाह ताला उसे जहन्नम पर हराम कर देता है। सिर्फ एक आंसू, सिर्फ किस वजह से, अल्लाह ताला के खौफ से, अल्लाह ताला के डर से सिर्फ एक आंसू निकल आए, और ऐसा आंसू जो मक्खी का जैसे सिर है इतना ही आंसू बन जाए और यहाँ तक के वो आंखों से निकल कर चेहरे पर आ जाए, तो अल्लाह ताला उस पर जहन्नम की आग, जहन्नम अल्लाह ताला उस पर आराम फरमा देता है, अल्लाह ताला उसके उस पर जहन्नम की आग को आराम फरमा देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब मोमिन का दिल अल्लाह ताला के खौफ से लजड़ता है यानी डर जाता है तो उसकी खताएं इस तरह झड़ती हैं जैसे दरख्त से पत्ते झड़ते हैं। गुनाह करने के लिए जाए और अल्लाह की याद आ जाए और उसका दिल थर थर कांपने लगे,
अल्लाह के खौफ से वो परेशान होने लगे, अल्लाह ताला के डर से अपने आप की उसके कैफियत तब्दील हो जाए। फरमाया कि उसकी खताएं, उसके गुनाह इस तरह झड़ेंगे जिस तरह दरख्त को पत्ते हिलते हैं, खजा के मौसम में पत्ते गिरते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस तरह दरख्त से पत्ते गिरते हैं इसी तरह उसके गुनाह झड़ जाएंगे। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये प्यारा हसनी हुसैनी सैयद शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुद्दुस सुर्रुर रब्बानी वाजीम हस्ती है, जो इबादतों में बड़ी रियाजतें और बड़ी जो है इबादतों में बड़ी मुशक्क़तें उठाते थे, रात रात भर इबादतें क्या करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों हज़रत शेख अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अबिल फतल फ़तह हरवी रादी रहमतुल्लाहि ताला का बयान है कि मैं गौसे पाक रादी अल्लाह ताला की खिदमत में चंद रातें रहा, चंद रातें आपके पास रहा, आपके पास न सोता रहा, तो आपका ये हाल देखा कि एक तहाई रात तक नफल पढ़ते, रात के तीन हिस्से उसमें से पहला हिस्सा आप नफल पढ़ते और फिर जिक्र करते, फिर कुछ और अदा करते रहते। मैंने अपनी आंखों से देखा कि कभी आपका जिस्म लगर हो जाए यानी कुर्बान जो है कमज़ोर हो गया है, कभी फरबा किसी वक्त मेरी निगाहों से गायब हो जाते, इबादतें करते करते नज़र ही ना आते इस कदर आप इबादतें करते, फिर थोड़ी देर बाद सामने आ जाते, कुरान करीम पढ़ते रहते, यहाँ तक कि रात का दूसरा हिस्सा गुजर जाता, सजदा बहुत तवील करते, अपने चेहरे को ज़मीन पर रखते, तहज्जुद अदा फरमाते, मुराक़बा मुशाहिदा में तलुए फजर तक बैठे रहते, फिर नहायत ही आजिज़ो नियाज और खुशू से दुआ मांगते। इस वक्त आपको ऐसा नूर ढाब लेता कि नज़रों से गायब हो जाते। पहली रात इबादतें करना, फिर कुरान पाक की तिलावत करना और फिर जिक्र करते रहना, इस तरह जिक्र करना कि अल्लाह ताला अपनी रहमत में उन्हें ढाब लेता, ऐसा नूर उन पर आ जाता छा जाता कि वो नज़रों से उछल हो जाते, पता ही नहीं लगता कि वो यहाँ पर इबादत कर भी रहे थे या नहीं कर रहे थे। और फरमाया आपको ऐसा नूर ढाँप लेता कि नज़रों से गायब हो जाते, यहाँ तक कि नमाज फजर के लिए देर दौलत यानी दर दौलत यानी घर पर रहने वाली जगह से बाहर निकलते। जब आप नज़र आते, जब नमाज फजर का वक्त होता तो आप इबादतें करते यानी आप नमाज फजर के लिए तैयारी करते और वहाँ से आप मस्जिद की तरफ निकल जाते, पूरी रात आप इबादतें करते। आप नफल शुरू की, आपने कुरान पढ़ा, रात के हिस्से एक एक हिस्से में तवील तवील सजदा किया और कुरान पढ़ते रहे, तिलावत करते रहे, जिक्र व अज़कार करते रहे, यहाँ तक कि तहज्जुद भी अदा फरमाई और अल्लाह ताला की बारगाह में अपने गुनाहों के सबब तौबा भी करते रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, जो मैंने कुरान पाक की आयत करीमा पढ़ी थी शुरू में, तो आप उसको समझाने का आसान तरीका जो मैंने आपको बयान कर दिया अब आपको अच्छी तरह समझ आएगा। वल्लदीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, और जो रात को काटते हैं अपने रब के लिए सजदे और क़याम में, ये वो लोग हैं जिसका जिक्र कुरान पाक में अल्लाह ने फरमा दिया कि मेरे जो नेक बंदे हैं जो जिन्हें मैं पसंद करता हूँ रात के हिस्से में सोते नहीं हैं बल्कि रातों को इस तरह गुजारते हैं कि अल्लाह ताला की इबादत में लगे रहते हैं। वल्लदीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, सजदे करते रहते हैं, क़याम में खड़े रहते हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में वो सजदे भी हैं, झुकते भी हैं, सजदा भी करते रहते हैं, तवील सजदा भी करते हैं, क़याम करते हैं, खड़े रहते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते रहते हैं। इस कदर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे बंदों का कुरान पाक में जिक्र फरमाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की और जिसने मुझसे मोहब्बत की वो जन्नत में मेरे साथ होगा। सुन्नत खाने की भी सुन्नत है, चलने की भी सुन्नत है, पीने की भी सुन्नत है और गुफ्तगू करने की भी सुन्नत है, हाँ बैठने की भी सुन्नत है, चलने की भी सुन्नत है, कपड़े पहनने की भी सुन्नतें हैं, कपड़े उतारने की भी सुन्नतें हैं, जूता पहनने की भी सुन्नतें हैं, जूता उतारने की भी सुन्नतें हैं, सुरमा लगाने की भी सुन्नतें हैं, तेल लगाने की भी सुन्नतें हैं और कंघा करने की भी सुन्नतें हैं। बाल को किस तरह हमने कंघा देना है, किस तरह हमने बालों को करना है, इस तरह भी सुन्नत है। किस तरह हमने दाढ़ी को कंघा देना है, किस तरह हमने दाढ़ी को रखना है, ये भी सुन्नत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है उसमें हमें हर चीज़ को बताया गया।
सुन्नत जिसके बारे में फरमाया कि जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने मुझसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की, और जिसने अल्लाह से मोहब्बत की वो जन्नत में जाएगी। अब जन्नत हमें मिले तो हम सुन्नतों को अदा न करें और कहें कि हमें जन्नतें चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों हजूर वो से पाक रज़ी अल्लाह तआला कुरान भी पढ़ते, इबादतें भी करते, सखावत भी करते, एहसास भी करते, गरीबों का आप देखभाल भी करते, उन्हें चाहते भी दिल से भी, और जब कहीं जाते हैं तो सफ़र पर गरीब खाने पर यानी गरीब शख्स का घर तलाश करते कि वहाँ पर कौन है, तो उसके बाद तशरीफ़ ले जाते, और जो आपको नज़र व नियाज पेश की जाती तो आप खुद ना रखते बल्कि उस गरीब शख्स को तमाम में तमाम माल साजो सामान जो भी आपको मिलता वो उस गरीब शख्स को दबा देते, उस गरीब शख्स को दे देते और वहाँ से फिर रवाना हो जाते। तो हमारे गौसे पाक इतने एहसास करने वाले, इतना सखावत करने वाले, इतनी मोहब्बत करने वाले, इतनी इबादत करने वाले, इतनी रियाजत करने वाले थे। तो हम जब मोहब्बत करने वाले हैं, जब दिल से नारा लगाते हैं, जिन से मोहब्बत करते हैं, गौसे पाक का नाम लेते हैं, चुमते हैं और कहते हैं कि हमारे गौसे पाक हैं, ग्यारहवीं वाले भी हैं जिनकी हम नज़र नियाज करते हैं, तो चाहिए कि उनके नक्शे कदम पर चलते हुए हमें भी नमाज पंचगाना अदा करनी चाहिए। कम से कम इतना तो होना नमाज पंचगाना तो मस्जिद में अदा करें, जहाँ भी आप जाएँ जब भी आपको मौका मिले और लगे पता कि अजान हो चुकी है तो अब मस्जिद कोई करीब है, अगर आप सफ़र में है तो कुछ देर रुक जाए। कि हम जिससे मोहब्बत करते हैं सबसे पहले तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी आंखों की ठंडक नमाज है, जो शख्स नमाज पढ़ता है मेरी आंखों को ठंडक पहुंचाता है। और यही नहीं, फिर जिसको हम चाहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हम औलिया अल्लाह को भी चाहते हैं, साहबा को भी चाहते हैं, जिस हमें जो हो जो औलिया अल्लाह हमें पसंद है जिसने गौसे पाक है तो वो भी बातें क्या करते थे। तो अल्लाह ताला हमें भी उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, नमाज पंचगाना अदा करने की तौफीक अता फरमाए, सच बोलने की तौफीक अता फरमाए, एहसान करने की तौफीक अता फरमाए, सखावत करने की तौफीक अता फरमाए, गरीबों को जानने की और समझने की तौफीक अता फरमाए। दुआएं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सबको इन तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलाग मिन जिन बाय अल सुन्नत।